तो छोड़ो। ये मेरे पास पेशेंट आए हैं, इनका नाम श्रुति है और ये अपना पेन लेके आए। एक बार इनसे खुद पूछ लेते हैं कि क्या क्या इश्यू हो रहा है, फिर उसके बाद ट्रीटमेंट देते हैं और एक बार इनसे फिर से पूछेंगे कितना इम्प्रूवमेंट है। क्या प्रॉब्लम होती है श्रुति आपको? एक्चुअली मैं ऑफिस में वर्क करती हूँ एंड मेरे नेक के पास और यहाँ जगह पे दर्द होता है, बैक की साइड पीछे साइड दर्द होता है एंड जब मैं बहुत देर तक ऑफिस में बैठ जाती हूँ तो मेरे लाइक हिप से लेके नीचे तक थाइस तक दर्द अच्छा, होता है। टर्न करो उधर, वैसे टर्न कर जाओ पीछे। हाँ, तो आप बोल रहे हैं कि पेन इस साइड इस साइड इस साइड, ठीक है। तो ये पूरा ऐसे पीछे से इस तरह से दर्द जाता है नीचे पैर में? हाँ जी, इस तरह से जाता है, ठीक है। एक बार मैं ट्रीटमेंट देता हूँ आपको, फिर आप मुझे बताना कैसा फील हो रहा है। तो ऐसे, ठीक है, साइड ऐसे रखो, कमर आगे लाओ, कमर आगे लाओ, और आगे लाओ, और आगे लाओ, ठीक है, और आगे लाओ, बस। गर्दन नीचे रखो, गर्दन, हाथ ऐसे पकड़ के रखो, तो ऐसे पकड़ लो हाथों को, ऐसे पकड़ लो। नीचे वाला पैर सीधा करो, ब्लैक छोड़ दो, बिल्कुल लूज। जब मैं ब्रीद इन बोलूंगा तो ब्रीद इन, और जब मैं ब्रीद आउट के लिए बोलूंगा तो ब्रीद आउट करना है, ठीक है। एक लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, रिलैक्स छोड़ो, लूज छोड़ दो, लूज छोड़ दो। हाथ को ऐसे पकड़ लो, यहाँ से पकड़ के रखो इसको टाइट, हाथ को टाइट पकड़ लो, अपने अपने हाथ को टाइट पकड़ लो, ठीक है, बिल्कुल लूज, वेरी गुड, बिल्कुल लूज छोड़ो, हल्का लंबा सांस। दिस इज L4 एंड पकड़ो इसको टाइट, पकड़ो हाथ को, पास में करो दोनों हाथ को, ऐसे पकड़ो, छोड़ो इसको, यहाँ से छोड़ो, यहाँ से पकड़ लो, ठीक है, लंबा सांस, वेरी गुड, वन मोर, लंबा सांस, वेरी गुड, रिलैक्स छोड़ दो, बिल्कुल लूज छोड़ो, लूज लंबा सांस, छोड़ो, वेरी गुड, बिल्कुल लूज, लंबा सांस, लूज, लंबा सांस, छोड़ो, ये इस तरह से रोटेटेड है ना। रिलैक्स छोड़ दो, एक लंबा सांस लो, छोड़ो, वेरी गुड, सांस लो, छोड़ो, बहुत बढ़िया। ये पेन है ना गर्दन में? अभी अभी प्रेस करना है, भी यहाँ दर्द है? इधर कम है, इधर ज्यादा है ना, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो, एक लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, यहाँ तो दर्द नहीं है ना, सांस लो, छोड़ो, छोड़ दो, ये पेन है यहाँ पे, पेन है, सांस लो, छोड़ो, वेरी गुड, ये पेन है प्रेस करने में? थोड़ा सा, रिलैक्स, लूज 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 लूज, पेनफुल है, रिलैक्स, रिलैक्स छोड़ दो, बिल्कुल लूज छोड़ दो, हैंड लूज, लूज, ब्रीद इन आउट, करो, नी बेंड करो। ये जो पैर है ना, आपको मेरे शोल्डर पे रखना है, इसको नहीं, सिर्फ एक पैर को, इस हाथ को इधर रख लो, रखो शोल्डर पे, हाँ ऊपर रखो शोल्डर पे, रिलैक्स छोड़ दो, बिल्कुल लूज, एक लंबा सांस, रिलैक्स छोड़ो, लूज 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 लूज, रिलैक्स,
लाट छोड़ो, पैर सीधा करो दूसरा वाला, बेंड करो नी को, नहीं बेंड करो इस बार। पेनफुल है, पेन था, रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल लूज छोड़ो, बेंड करो नी को, छोड़ दो, रिलैक्स छोड़ दो, बिल्कुल लूज, इसको भी छोड़ दो, रिलैक्स छोड़ो, लो छोड़ो, लो छोड़ो, बस। कैसा फील हो रहा है अब ट्रीटमेंट के बाद में आपको? बहुत रिलैक्स फील हो रहा है, मेरा पेन काफी कम हो गया, लाइक पीछे का एंड ये बोन का सबसे ज्यादा जो दिक्कत थी। जो आपको फॉरवर्ड बेंड करने में पेन हो रहा था वो हो रहा है? नहीं, अब नहीं हो रहा। नहीं, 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 काफी बेटर है। हाँ, ठीक, थैंक यू।